तो आखिर क्यों मुझे 15-16 के ज़माने में मुझे ये आईफोन 7 लेना पड़ा। तो जी हाँ मित्रों, तो शुरुआत होती है डॉक्टर के पास आने से। तो डॉक्टर के पास आकर हम यहाँ से 2 मेडिकल बनवा लेते हैं और आ जाते हैं रेलवे स्टेशन पर। और हमारी ट्रेन का समय 10:30 बजे था। तो कुछ देर समय को नज़रअंदाज करते हैं और इतने में हमारी ट्रेन भी आ जाती है। तो हम आ जाते हैं ट्रेन के अंदर और मेरे दोस्त भी आए थे भीड़ से। तो थोड़ी देर में हम आ जाते हैं खंडवा जंक्शन पर और आ जाते हैं बाहर। और थोड़ी देर रेलवे स्टेशन पर घूमने के बाद हम निकल जाते हैं घंटाघर के पास, क्योंकि हमें वहाँ से आईफोन 7 लेना था। तो हम आ जाते हैं रोज कलेक्शन पर और यहाँ आईफोन 7 इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मेरा बजट कम होने के कारण मैं ले लेता हूँ 15,000 का आईफोन 7। और आप यहाँ तक आ ही गए हो तो फॉलो भी कर लेना जयराम जी की।